फ्रेंड्स, मेरे चैनल सेहतमंद पाकिस्तान में आपको बहुत बहुत वेलकम करती हूँ। आज हम बात करेंगे हिचकी पर। अक्सर लोगों को खाना खाते हुए अगर ज़्यादा मिर्ची हो, अक्सर को हरी मिर्ची से एकदम से अचानक से हिचकी लग जाती है और वो खाना नहीं खा पाते। तो हिचकी के लिए आपके सबसे अच्छी जो मेडिसिन है वो है नक्स वोमिका 30 पोटेंसी में आप लें। इसके साथ आप इग्नेशिया लें 30 पोटेंसी में 3 ड्रॉप्स लें, आप बार बार लें और आपकी हिचकी ठीक हो जाएगी। दोनों को आपने एक ही क्वांटिटी में लेना है। 30 ड्रॉप्स 30 पोटेंसी में लेना है आपने नक्स वोमिका और इग्नेशिया। हिचकी के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसके अलावा सिम्टम्स के मुताबिक कार्बोवेज भी दी जाती है और इसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। अक्सर लोगों को हिचकी की हो जाती है तकलीफ़। बाज़ लोगों को 2-2, 3-3 दिन तक हिचकी लगी रहती है और किसी भी चीज़ से ठीक नहीं हो पाती है। तो आपने फ़ौरन नक्स वोमिका 30 पोटेंसी में और इग्नेशिया 30 पोटेंसी में दोनों के 3 ड्रॉप्स आपने पानी में डालकर पेशेंट को दे देने और हिचकी एकदम से ठीक हो जाएगी। इसे आपने बार बार दोहराना है ताकि दिन में 3 दफ़ा ले लें, या अगर बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप 1-1 घंटे के वक्फे से आप ले सकते हैं और आपकी हिचकी ठीक हो जाएगी। और एहतियात करें कि मिर्च मसालों वाली चीज़ों से परहेज़ करें ताकि आपको ये प्रॉब्लम बार बार अगर एक ही चीज़ से हो रही है, या अचार खाने से या मिर्चें खाने से हो रही है, या आप नोट किया करें कि हमें किस चीज़ से हिचकी हो रही है, तो आप उसका इस्तेमाल तर्क कर दें ताकि आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाए। आज के लिए बस इतना ही। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आने वाली जो भी नई वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। पाकिस्तान जिंदाबाद।